चेन्नई चेन्नई में गुरु लोग प्यारी सास सुंदर जी वाह एक ऋषिक का खान साहब वाह ऋषिक के बेटे उतवार देखे लगे वाह गुरु गुरु भगवान ऋत वाणी अवृत सारलो कुल वाणी साथ सेवक जन माने परनाथ ने लिखा शाम को तो सीधे नहीं है सबके सामने किए अनुसवन करना चाहिए

ਤੇ ਸਾਸਤਰ ਜਿਉ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਪਈ ਸੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਧਰਮ ਦੇ ਉਹਦੀ ਤਿਲਕ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਸਨ ਤੇ λεਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਦੇ ਲਈ ਸਾਸਤਰ ਜਿਉ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਖੂਨ 흘ੋਲੇ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖੂਨ 흘ਣ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੀ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਸਥਾਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ ਇੱਕ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਰਹਿ ਜਾਣੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਸਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਜਿੱਤੇ ਇੱਥੇ ਨੇ ਵੈਸੇ ਵੀ

ंगज इस है शांतिला हैीतू प्यारना है जो सतसंगज दूजे की शांति कायम रखने गाया जाता है सतसंगज जो कोई दूजिया की शांति अपना आपा कर्बान करता है तो इस तू बोल दान की हो सकता है इस तो गौर की प्राप्ति हो सकती है इतना त्याग बलिदान वैसे भी इस कौम के आया है ये चलाया शहीदों ने सरकार ने सिलसिला चलिया शहादत का सब तो बद शहादत इस देश की आजादी धर्म की रक्षा दे मातृभूमि की रक्षा इस कौम ने गुरु की है उसका जयकारा जो बोले सो निहाल सच से आकार बोलन को तो एक पावता ही है कि सच सुनाई सी सच की बेटा यानी कि जिने समा समेदी नजाकत रूप में देखते हुए गुरु नानक पाशा ने बाबा जावर कह दी मदद की थी है ये भी मदद भी होनी चाहिए है एने के कि किसी ने एक चपेड़ मारी ने दूसरी का को कर दे ने भी इतने भी मार है एक शांति नहीं होती है तिसासनी पहले

कुछ पति करने ले, ते फिर सासु जो कोई चढ़ के आ गया है दुश्मन ता फिर उसको छोड़ना भी ए भी साढे एक का अंग है कहते हैं कि बोलन को एक पाव का ये है कि सच सुनाई कि सच की वेला वा, वाला बोल जो सच बोलने की दलीली रखता है वो यो पहले से बोलता है जिससे ते अंदर इस तरह बोल सकने की समर्थता है वो आप ही नियान है पुराना भी निकाल करता है

कहानी सुना रहे हो या आपस आप में कोई वार्तालाप कर रहे हो संवाद कर रहे हो अगला बंद जवाब ना देगा ना पड़े हाँ मुँह ही ना करे देर तो किर बोलोगे भाई तू सुन ही नहीं रहा तू जवाब ही नहीं देख उसकी कोई रुचि नहीं है कोई दिलचस्पी नहीं है फिर कि किन्नि, देर बोलोगे फोन पर गल करते हो अगला बंद कोई जवाब नहीं दे रहा कि देर बोलोगे इसलिए वार्तालाप है

वाहसा है तो जम करता है, है।, है सच न्याय में किसी नहारिथे भी वाहगुरु तो जी की फतेह कोई विघन पै रहा है खालसे ने उत्तर ਲਵੇ ਸੇਣਾ ਤੇ ਤੁੰਗਣਾ ਹੈ ਇਹ ਜੇਕਾਰਾ ਖਾਸੇ ਵਿਆ ਨੈਤਿਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਾ ਸੂਚਕ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਅਨਿਆਂ ਹੋਵੇਗਾ ਟੱਕਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜੁੜਕ ਹੋਵੇਗਾ ਤਾਂ ਕਾ ਇਸਾ ਬੋਲੇਗਾ ਕਿ ਸੱਚੇ ਆਕਾਰ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਨਿਆਂ ਦੀ ਸਚਾਈ ਲਈ ਡੜ ਭਰੇਗਾ ਇਹ ਜੇਕਾਰਾ ਕੋਈ ਰਸਮੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਣ ਹੈ ਖਾਸਾ ਮਧੂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼

पक्षों है किसी पक्षों है उस तरह मदद करे जिस विले है उसे तरीके उस तरीके हक सच खड़ा रहे, दे खड़ा रहे, दे, खड़ा रहे सास इस तरह दो दो, दे ये जो चीजा ने ना जो काम के अहकार ने रूपांतरित होंगे शक्ति है पल है किसी भी पक्षों है तब्दील होगा फिर जब सास समझो फिर किस उसकी गलत वरतों नहीं होगी नहीं होगी वह ताकत किसी के परे वास्ते हो रूपांतरित हो जाएगा रूपांतरित हो जाएगा वो दे दे जाएगा। अपनी शक्ति पहचानते हुए क्योंकि उसकी जोत अंशा है, को तो जो स्वरूप है अपना पहचान अपने बचाए तो मूल न जुड़े रहिए तब तक, तक ही इसारा तो सफल हो सकता है धनता योग बन सकता है गुरु सारे बुद बखशे बल सुमत बख्शे कोई प्यार का के एक विश्वास के भरोसे का जाए जिस तद के लोग सुखी है, पर लोग सुखी ने निकल आपने आप अवस्था बन सके पिंडा चुका मां बख्शे जी वागुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी